एक घना जंगल था जहाँ सभी जानवर मिलजुल कर रहते थे। जंगल में हाथी, खरगोश, उल्लू, चमगादड़ और लोमड़ी भी रहते थे। ये जंगल बहुत शांतिपूर्ण था, लेकिन कुछ समय से वहाँ चोरी की घटनाएं बढ़ने लगी थीं। कभी किसी का भोजन गायब हो जाता, तो कभी किसी के फल चोरी हो जाते। सारे जानवर परेशान थे और इस समस्या का हल निकालना चाहते थे। चोरी की घटनाएं बढ़ी। जंगल में रहने वाले जानवरों को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर यह चोर कौन है। सबका शक लोमड़ी पर था, क्योंकि वह बहुत चालाक और धूर्त थी, लेकिन उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं था। दिन पर दिन चोरी की घटनाएं बढ़ती गईं, जिससे जंगलवासी बहुत चिंतित हो गए। एक दिन खरगोश ने हाथी के साथ मिलकर एक योजना बनाई। उन्होंने उल्लू और चमगादड़ को भी अपनी योजना में शामिल कर लिया, क्योंकि उल्लू की नजर तेज थी और चमगादड़ रात में देख सकता था। चालाकी से जाल बिछाया। खरगोश और हाथी ने जंगल के बीचों बीच एक जगह पर ढेर सारा खाना रखा और खुद छिपकर बैठ गए। उल्लू एक पेड़ पर बैठकर निगरानी करने लगा और चमगादड़ आसमान में उड़ते हुए हर गतिविधि पर नजर रखने लगा। जैसे ही रात हुई, जंगल में हलचल होने लगी। रात के अंधेरे में लोमड़ी और चमगादड़ चोरी करने के लिए आए। वे दोनों धीरे धीरे खाने की ओर बढ़े और बिना किसी को बताए चोरी करने लगे। जैसे ही उन्होंने खाने को उठाया, उल्लू ने अपनी तेज नजर से उन्हें देख लिया और जोर से चिल्लाया, चोर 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 पकड़े गए। खरगोश और हाथी तुरंत अपनी छिपी हुई जगह से बाहर आए। हाथी ने अपनी ताकत का इस्तेमाल करके लोमड़ी और चमगादड़ को चारों तरफ से घेर लिया। चोरी करते पकड़े जाने पर दोनों बहुत डर गए और सफाई देने लगे, लेकिन सभी जानवरों ने देख लिया था कि वे चोरी कर रहे थे। लोमड़ी ने डरते हुए कहा, हमने यह इसलिए किया क्योंकि हमें लगता था कि कोई हमें पकड़ नहीं पाएगा। जंगल में शांति लौट आई। लोमड़ी और चमगादड़ को कुछ दिनों तक जंगल की सेवा करने की सजा दी। अब वे दोनों जंगल के सभी जानवरों की मदद करने लगे और चोरी करना छोड़ दिया। इस तरह हाथी, खरगोश, उल्लू और अन्य जानवरों की चालाकी से जंगल को चोरों से मुक्ति मिली और वहां फिर से शांति लौट आई।